Friends, welcome back once again in the video lecture series of Visual Basic Part 2. Here we are going to discuss about data access. So what do you mean by data access? Right? Data access means retrieving of data or retrieving of information from database. Right? So Visual Basic is also plays an important role for data accessing. Visual Basic access the data through the database such as MS Access. MS Access is also a type of database. Next one is your FoxPro, and apart from MS Access and FoxPro, it is also capable to access the data from Oracle, right? So the database, which are relational database, can be used for accessing the data through Visual Basic, right? Okay, next important feature of Visual Basic is it is used for developing server client application. Server client application, you all know, that is server will be established at one point and there will be various so many clients at different location, that is known as server client application. So for such type of setup or for such type of application, Visual Basic plays an important role for developing such type of applications. Next one is, earlier in the olden days, the data was accessed through two types. First is known as DAO and second one is known as RDO. DAO means data access objects and RDO means remote data objects. But right now, both these two objects are absolute. They are rarely used in Visual Basic. In nowadays, data accessing is done through ADO. What is the full form? ADO, that is ActiveX Data Objects, and the very important, that is OADDB. When I will teach you connectivity of Visual Basic through Visual Basic, then I will let you know about OADDB in quite detail. The full form of OADDB is Object Linking and Embedding Database. Next, let us discuss about DAO in brief. DAO is nothing but Data Access Object. Basically, it is an object model. What is an object model? Object model is a collection of objects. Okay? What is object model? Object model is a collection of objects through which database can be accessed. Say, whatever the data which is present in the database or stored in the database, so if you want to access the data, data can be accessed through some object model, right? And what is the object model? Object model is a collection of objects. So DAO is playing an important role to access the data through database by using an object model that is known as DAO. Basically, in accessing the data, this model uses two types of engine. First is known as your jet engine, and second one is known as native engine. So DAO is using two types of engine, which is used by both Visual Basic and MS Access, right? Next, about RDO, what is the full form of RDO? I have already told you, RDO is remote data objects, means those data which are stored at various different locations is known as remote data objects. Okay, these objects are only used to access ODBC. What is the full form of ODBC? Open Database Connectivity. So through this type of model, you can only access the data which is present in the remote locations. Fine. And the database which is associated with this type of object model is Oracle only, right? So through only Oracle, you can use RDO type object model. Next, let us discuss about ADO.
As I have already told you, the full form of ADO is ActiveX Data Object. Basically, it is an object model. I have already told you, object model is a way to access the data from the database, right? So, ADO is ActiveX Data Object, which is an object model, and it was introduced by Microsoft. It has replaced DAO and RDO, right? ADO has replaced by DAO and RDO. It has replaced, not replaced by, it has replaced DAO and RDO, right? Because DAO and RDO object models was earlier used, right? Next point is ODBC has been replaced by OLADB, right? What is ODBC? As I have already told you, ODBC is open database connectivity, which has been only restricted up to Oracle, that has been replaced by OLEDB. What is the full form of OLEDB? I have already told you, right? So, in data access, this much was introduction about data access. So next, let us discuss about how Visual Basic is used for developing internet application. So when we are talking about Visual Basic to develop internet application, we have to require two types of controls. First is your web browser control, and second one is your internet transfer control. First is your web browser control, and second one is your internet transfer control. So, in web browser controls, this provides functionality to Internet Explorer. The very basic browser which is used for internet is Internet Explorer. That is why web browser controls provides the basic functionality to Internet Explorer. Now, I want to show you how it does and how we are using internet browser control in Visual Basic. So first of all, you have to go in components menu, and in components menu item, you have to select web browser control, right? After selecting web browser control from component menu items, you can select it and add it to VB toolbox. It is the same toolbox where all the controls such as label, command, text, form, image, pictures, and so on and so forth are already present there. So we can paste it there, and by adding web browser controls there, we can again use this control in the same fashion how we are using other controls in the in VB, right? And second, the very important is select Microsoft Internet Control from the list, right? MS stands for Microsoft. Select Microsoft Internet Control from the list, and by doing these two activities, automatically web browser control will be active and it will be useful. It will be ready for used as a control for developing the Internet Explorer. Next, I am going to teach you about how internet transfer controls are used. And second one is your FTP protocol. The full form of HTTP is Hypertext Transfer Protocols. Generally, it is used in your URLs and all that, right? And second one is your FTP. FTP is your file transfer protocols, right? What are the protocols? Protocols are the agreement between two parties before communication is known as protocols, right? So, yahan par main HTTP aur FTP ke
के बारे में ज्यादा नहीं बताऊंगा बिकॉज बोथ ऑफ दीज प्रोटोकॉल्स हैज टू बी डिस्कस्ड इन कंप्यूटर नेटवर्क्स ओनली दीज टू प्रोटोकॉल्स आर बीइंग इंट्रोड्यूस्ड हियर इन इंटरनेट ट्रांसफर प्रोटोकॉल फॉर डिजाइनिंग इंटरनेट एप्लीकेशन थ्रू विजुअल बेसिक. तो इसमें बेसिकली दो चीजें क्या होती हैं. एचटीटीपी जो होता है इट ऑलवेज रिट्रीव द एक्चुअल फाइल rather than the formatted file. Means, जैसा हम लोग वेब पेज बनाते हैं वो एज इट इज जो एक्चुअल फाइल होता है वही ये रिट्रीव करता है ब्राउजर के थ्रू. इसको इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल. एंड इन द नेक्स्ट एफटीपी प्रोटोकॉल इट कैन बी सेंड टू इंटरनेट ट्रांसफर कंट्रोल मेथड राइट. सो वट एवर द डॉक्यूमेंट वट एवर द फाइल विच हैज टू बी सेंड इट हैज टू बी सेंड थ्रू योर इंटरनेट ट्रांसफर कंट्रोल मेथड. सो विजुअल बेसिक विच इज यूज इन डेवलपमेंट इंटरनेट एप्लीकेशन में आपको बताने के लिए इतना ही था. नेक्स्ट वीडियो में मैं शुरुआत करूंगा जिसमें मैं आप लोगों को विजुअल बेसिक के कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रोल्स के बारे में बताऊंगा पहले, और उन कंट्रोल्स के बाद उनकी जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज होती है वो हम लोग डिस्कस करेंगे. वो इसलिए करेंगे ताकि कंट्रोल्स और उनकी जो प्रॉपर्टीज जैसे हम यूज करते हैं उस चीज का अगर बेटर अगर नॉलेज होगा तो जो मैंने आप लोगों को बताया था लास्ट वीडियो में कि डिजाइन मोड से कमांड मोड में किस तरीके से इंटरेक्शन होता है, किस तरीके से हम लोग करस्पॉन्ड करते हैं, उस चीज को समझना और ज्यादा आसान हो जाएगा. तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. थैंक यू सो मच. So let's talk about different controls which are normally used in Visual Basic. These controls are also known as control sets. So basically in standard EXE we are going to learn about 18 to 20 control sets in which we will start with first command button followed by checkbox. Then after we will have a brief discussion on text box, then labels. After that we will discuss about option buttons. Then I will teach you about image box and next picture box. This is slightly different in image box and picture box because both of them are using JPEG format and GIF format, but the main difference is image box acts as command button while picture box displays the image or displays the picture, and additionally you can use text in it. So that is the main difference in between image box and picture box. Then we will discuss about list box, combo box, then data control, directory list box, right? This is DIR for directory list box that I will just let you know one by one, right? Next, we will discuss about drive list box, file list box, that is also very important, right? Then, we will discuss about frame. After that, some graphical representation like line is for drawing the straight line. Shapes, in shapes we can use different type of shapes like rectangle, circle, squares, so on and so forth. Then OLE, that is also very important, and the last one is your timer. Timer is used to set the alarm or to set the time in between two events, right? That means by how much time the first event must be differentiated from the second one, right? For that reason we are using timer, right? So let's start with the first control that is known as your command button, right? So let's talk about command button in some detail. कमांड बटन पहले होता कैसा है. इन द फर्स्ट वीडियो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट कमांड.
कमांड कुछ इस तरीके से होता है राइट, वट एवर यू हैव सीन इन योर GUI लाइक यूजिंग अप्लाई बटन और ओके बटन और कैंसिल बटन राइट, अप्लाई ओके कैंसिल, ये सारे की सारी चीजें होती हैं। से मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, अप्लाई से दिस इज ओके बटन राइट, और इसको मैं कैंसिल ले लेता हूँ। सो ये जो बटन जो हम लोग यूज करते हैं बेसिकली ये कमांड बटन ही होते हैं ठीक है, दीज आर योर कमांड बटन ओनली। एंड इसका एक स्पेशलिटी होती है, ये चीज होती है कि जैसे ही अगर हम लोग माउस से इस पे अगर क्लिक करते हैं तो हम कैसे जानेंगे कि ये नॉर्मली ये कमांड बटन है, जैसे आप माउस को इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा आपको लगेगा कि ये बटन थोड़ा सा प्रेस हो गया है अंदर, एंड एज सून एज आप उसको माउस बटन को छोड़िएगा क्लिक को छोड़िएगा तो ऑटोमेटिकली वो दबने के बाद वो रिस्टोर कर जाएगा अपने पोजीशन को। सो इट सिग्निफाइज दैट दिस इज अ कमांड बटन राइट। नाउ हालांकि कमांड बटन में तो बहुत सारे प्रॉपर्टीज हैं, बट आउट ऑफ दैट लेट्स डिस्कस सम इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज ऑफ दिस कमांड बटन। सो फर्स्ट प्रॉपर्टी इज नोन एज योर अपीयरेंस। अपीयरेंस का मतलब क्या कि आपका फॉर्म में वो कमांड बटन किस तरीके से अपीयर होकर के दिखाएगा। मैं एक एग्जांपल लेकर के बताता हूं, सपोज ये आपका फॉर्म है राइट, सपोज दिस इज अ फॉर्म और उसमें आपका कमांड बटन कहां पे अपीयर होगा। सो दैट इज सिग्निफाइज द प्रॉपर्टी अपीयरेंस। सेकंड प्रॉपर्टी इज बैक कलर। बैक कलर मींस ये जो हमने अगर कमांड अगर यहां लिया है, सपोज एक ही कमांड को लेकर के हम लोग चल रहे हैं और सपोज दिस कमांड इज ओके राइट, ओके सो इसका ये जो कलर है, इसका जो कलर है इसका बैक कलर हम लोग बैकग्राउंड कलर हम लोग क्या लेंगे। सो दैट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ योर व्हाट योर बैक कलर राइट। नेक्स्ट वन इज योर कैंसिल राइट। इफ यू वांट टू कैंसिल योर कमांड बटन देन यू कैन यूज द कैंसिल प्रॉपर्टी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इज नोन एज कैप्शन। कैप्शन का मतलब क्या होता है, सपोज किचन में हम लोग कुछ चीजों को रखने के लिए हम लोग डब्बे यूज करते हैं राइट, और उन डब्बों में से कुछ डब्बे अमूमन हमारे आइडेंटिकल होते हैं तो उसके ऊपर हम लोग स्टिकर चिपका देते हैं कि भाई ये इस डब्बे में हमने चीनी रखा है, शक्कर रखा हुआ है, इस डब्बे में हमने नमक रखा हुआ है, तो ऊपर जो स्टिकर जो हम लोग लगाते हैं दैट स्टिकर इज नोन एज कैप्शन इन वीबी राइट। सो दैट इज द कैप्शन। नेक्स्ट वन इज योर इनेबल। इनेबल का मतलब क्या होता है, यहां पर दो प्रॉपर्टीज है, मैं दोनों को लूंगा, एक है फिफ्थ में लिखा है इनेबल और दूसरा है विजिबल। इन दोनों में क्या डिफरेंस है, विजिबल करने का मतलब क्या है कि जब भी हम लोग इस चीज को एग्जीक्यूट करते हैं, जैसे मान लीजिए कि हमने फॉर्म में ये कमांड बटन, एक कमांड बटन हमने यूज किया हुआ है, लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि हम इस फॉर्म को एग्जीक्यूट करते ही ये कमांड बटन दिखे। ये कमांड बटन दिखेगा या नहीं दिखेगा बिल्कुल प्योरली ये प्रोग्रामर के ऊपर डिपेंड करता है। तो विजिबिलिटी यानी कि एट द फर्स्ट ग्लांस व्हेन आई एम वॉचिंग द फॉर्म, उस समय अगर कोई मेरा कमांड बटन दिख रहा है या नहीं दिख रहा है तो वो हमारा विजिबिलिटी में आएगा। लेकिन इनेबल्ड का मतलब क्या होता है कि उस फॉर्म में एग्जीक्यूशन के बाद फॉर्म में कमांड बटन दिखेगा तो सही, लेकिन वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है दैट कम्स अंडर योर इनेबल्ड प्रॉपर्टी राइट। उसके बाद यहां पे कुछ और चीजें हैं, जैसे फोन बोल्ड आपको लिखना है या फोन साइज क्या होना है, तो ये दैट डिपेंड्स अपॉन यू। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट इज योर नेम। Now you can ask me one question. Students मुझसे अक्सर एक सवाल पूछते हैं, सर नेम में और कैप्शन में क्या फर्क है। See what is the basic difference between name and caption? See in while developing the software we can use a number of forms, right? Suppose एक software को बनाने में मुझे 7 forms की जरूरत पड़ती है और उन सारे 7 forms में कम से कम ये चीजें हमेशा यूज हो रही हैं, तो आप ये समझिए दैट हाउ मेनी कमांड बटन्स वी आर यूजिंग फॉर 7 पेजेस, इफ वी आर यूजिंग एटलीस्ट 3 कमांड्स देन आल्सो वी आर यूजिंग हाउ मेनी कमांड्स, 21 कमांड्स बटन आर यूज्ड
राइट। तो आपके प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर में ये सारे के सारे 21 कमांड्स आपको वहां पे दिखाई देंगे। नाउ आपको ये आपको कैसे पता चलेगा कि आउट ऑफ दीज 21 कमांड्स कौन से 3 कमांड्स फॉर्म 1 के थे, या कौन से 3 कमांड्स फॉर्म 3 के थे, या कौन से 3 कमांड्स फॉर्म 4 के थे। तो इसीलिए इसका नाम रखना बहुत जरूरी है। दैट इज राइट, दिस इज द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी दैट इज दैट कंट्रीब्यूट्स इन कमांड बटन। नेक्स्ट इज योर टैब इंडेक्स। टैब इंडेक्स एक ऐसी चीज होती है, कभी कभी आपने देखा होगा कि जब आपके पास ये 3 एग्जाम्पल ये 3 कमांड्स होते हैं, कैंसिल है, अप्लाई है या ओके है, तो आपका जो बाय डिफॉल्ट आपका टैब इंडेक्स किसके ऊपर आपका हाइलाइटेड हो रहा है। हाइलाइटेड होने का मतलब जैसे ये इस तरीके से आपको लिखेगा, इस तरीके से आपको ये लिखेगा, दैट मीन्स कि कहने का मतलब क्या कि आपको ये विंडोज या आपको सॉफ्टवेयर आपको हेल्प करता है कि कुछ इवेंट करने के बाद आपको ओके दबाना चाहिए। अगर आप नहीं दबाना चाहते तो आप अप्लाई या कैंसिल को भी कर सकते हैं, बट टैब इंडेक्स शोज यू कि किसी भी इवेंट होने के बाद कौन सी चीज को हम लोगों को दबाना चाहिए, ओके को दबाना चाहिए या अप्लाई को दबाना चाहिए या कैंसिल को दबाना चाहिए, राइट। सो टैब इंडेक्स ये चीज बताता है। नेक्स्ट वन इज योर टूल टिप टेक्स्ट, इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सी समटाइम्स व्हाट हैपन, अगर हमने कुछ चीज अगर लिखा है जैसे कैंसिल लिखा है, राइट, बट आई डोंट नो कि कैंसिल किसको कैंसिल करना है। कभी कभी क्या होता है कि हम लोग जो सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, कभी कभी वो लोग यूज करते हैं जो लोग बिल्कुल एक्सपर्टाइज होते हैं, और कभी कभी क्या होता है उस सॉफ्टवेयर को वो लोग यूज करते हैं जो लोग बिल्कुल नए होते हैं। तो उस समय ओके का क्या डिस्क्रिप्शन है, या अप्लाई का क्या डिस्क्रिप्शन है, या कैंसिल का क्या डिस्क्रिप्शन है, अगर इस चीज को अगर डिस्क्रिप्शन अगर देना है तो उसके लिए एक प्रॉपर्टी यूज होती है, दैट इज नोन एज टूल टिप टेक्स्ट, राइट। और इससे आपको कैंसिल के नीचे जैसे आप इसको माउस के पॉइंटर को लेकर के आइएगा, ऑटोमेटिकली कैंसिल का डिस्क्रिप्शन यहाँ पर लिख करके आ जाएगा जो आपने टूल टिप टेक्स्ट में लिखा हुआ होगा, राइट। सो ये था इसका इसकी प्रॉपर्टी थी। एंड लास्ट प्रॉपर्टी, इट इज नॉट द लास्ट, इट इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट फीचर्स दैट वी आर नॉर्मली यूज इन कमांड बटन स्टाइल। आप जो कमांड बटन को जो यूज कर रहे हैं ये किस स्टाइल से यूज कर रहे हैं, दैट इज यूज फॉर योर स्टाइल प्रॉपर्टी। ओके, नेक्स्ट अबाउट लेबल बॉक्स। लेबल बॉक्स क्या होता है, सपोज हमें एक टेक्स्ट बॉक्स में, टेक्स्ट बॉक्स क्या होता है दैट आई विल जस्ट इसके बाद पढ़ाऊंगा, टेक्स्ट बॉक्स में यूजर के थ्रू एक चीज कुछ एंट्री करानी है तो हम लोग क्या करेंगे, एंटर द ट्रेन नंबर, सपोज ट्रेन नंबर की एंट्री करानी है तो यूजर को दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक और एक कंट्रोल लेंगे और वहां पर लिख देंगे क्या, एंटर द ट्रेन नंबर, राइट। सो ये जो चीज जो लिखेंगे हम लोग यहां पे, जिस कंट्रोल को लेकर के लिखेंगे इसी कंट्रोल को हम लोग कहते हैं लेबल। क्या कहते हैं इसको, हम लोग लेबल कहते हैं, करेक्ट। और ये जो कंट्रोल है जो इसके ऊपर जो लिखा हुआ है वो टेक्स्ट यूजर मॉडिफाई नहीं कर सकता है, ठीक है, यूजर के हेल्प के लिए होता है। हाँ, वो देखेगा एंटर द ट्रेन नंबर, सो वो यहां पर कहेगा अच्छा यहां पर हमें ट्रेन नंबर डालना है, राइट। सो दिस इज फॉर दिस रीजन ओनली लेबल बॉक्स इज यूज। ओके, सो वॉट आर द इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज that can be included in this one. First is your back color. Back color means what? कि आपका जो label का जो box का जो back color है वो आप किस color का लेना चाहते हैं, ये बिल्कुल customize आप कर सकते हैं। तो ये हो जाता है आपका back color, right? Back color के साथ साथ एक और इससे संबंधित एक और color, that is known as your fore color. Fore color means कि suppose इसका अगर back color अगर आपने अगर red लिया है तो ये इस टेक्स्ट का जो कलर होगा वो आप क्या लीजिएगा, सो द टेक्स्ट का जो कलर हो जाएगा दैट इज नोन एज योर फॉर कलर। मेरे ख्याल से बात समझ में आ रही होगी आपको। बैक कलर मीन्स आपके उस डब्बे का कलर क्या होगा, दैट इज नोन एज योर बैक कलर। इसका कलर, ये कलर क्यों होगा, ये आपका बैक कलर हो जाएगा। और फोर कलर क्या हो जाएगा, जिससे आप जिस कलर से आप टेक्स्ट को लिखेंगे, राइट। अगेन कैप्शन, कैप्शन इज द सेम वन जो आप जो लेबल के ऊपर जो आप जो स्टिकर लगाते हैं, दैट इज नोन एज योर कैप्शन, राइट।
नेक्स्ट वन इज योर इनेबल्ड। इनेबल्ड के बारे में ऑलरेडी मैंने कमांड बटन में आपको बताया था कि फॉर्म के खुलते ही या आपके सॉफ्टवेयर को एग्जीक्यूट होते ही ये कोई जरूरत नहीं है कि जिस चीज को हमने लिया है उसको हम लोग इनेबल ही करें। इनेबल करना या ना करना किसी इवेंट के ऊपर हम लोग डिपेंडेंट करवा सकते हैं, राइट? सो दैट इज नोन एज इनेबल। सेम यहाँ पे मैंने विजिबल लिया है, मैं इन दोनों को फिर से मैं जोड़ करके बताना चाहता हूँ इनेबल एंड विजिबल। नेक्स्ट टाइम मैं कोशिश करूंगा कि इनेबल और विजिबल को साथ में रखूं सो दैट कि आपको समझने में कंफ्यूजन ना हो। विजिबल और इनेबल में यही फर्क है कि फॉर्म के खुलते ही क्या आपको वो चीज दिखाई दे रही है, नहीं, दैट इज नोन एज योर विजिबल। और अगर वो चीज अगर काम कर रही है तो दैट इज नोन एज योर इनेबल, और अगर काम अगर नहीं कर रही है तो इनेबल इज इक्वल टू फॉल्स हो जाएगा, राइट? उसके बाद बहुत सिंपल सी चीज है, फॉन्ट का स्टाइल क्या होना चाहिए। तो एक स्टाइल है आपका, एक आप इटैलिक्स यूज कर सकते हैं या नहीं तो आप फोन को आप बोल्ड में यूज कर सकते हैं। यहाँ पर भी अगेन मैंने अलग अलग लिया है, नेक्स्ट टाइम कोशिश करूंगा इन चीजों को साथ में रखने की, राइट? ओके, नेक्स्ट वन इज योर इम्पोर्टेंट थिंग इज योर नेम। नेम ये वही नेम है जो कि ऑलरेडी वी हैव यूज्ड इन कमांड बटन से। फॉर एग्जाम्पल, टेकिंग द सेम एग्जाम्पल, एक मैंने सॉफ्टवेयर बनाया जिसके अंदर सात फॉर्म्स हैं और सपोज माना जाए कि उन सातों फॉर्म्स में अमूमन हमें लेबल बॉक्स की जरूरत कितनी पड़ती है। सिर्फ फॉर एग्जाम्पल 5 लेबल बॉक्स की जरूरत अमूमन हमें सभी में पड़ रही है। हाउ मेनी लेबल बॉक्स आर इंक्लूडेड इन ओवरऑल प्रोजेक्ट? 35 लेबल बॉक्स, ठीक है? तो इन 35 लेबल बॉक्स का डिस्क्रिप्शन आपको प्रॉपर्टीज एक्सप्लोरर में मिलेगा, बट इतने ज्यादा लेबल बॉक्स है, फिर टेक्स्ट बॉक्स आएगा, ऑप्शन बॉक्स आएगा आगे चल के, फिर कमांड बटन्स आएगा, तो बहुत सारी चीजें आएगी, तो कंफ्यूजन ना हो, हॉशपॉश ना हो, इसलिए साथ के साथ आप उस लेबल बॉक्स को आप नेम करते चलिएगा तो ज्यादा आसान रहेगा। और नेम भी कैसे कीजिएगा मैं आपको बताऊं, यही मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो लेबल आप अगर फर्स्ट फॉर्म के लिए ले रहे हैं तो उसको इस तरीके से लेबल कीजिए, सॉरी नेम कीजिए कि फॉर्म वन अंडरस्कोर लेबल वन। इसका मतलब क्या होगा, ये जो लेबल वन जो है वो फॉर्म वन का है। अगर आपको फॉर्म फाइव का लेना है, कोई लेबल फोर लेना है, तो आप इसको इस तरीके से कीजिए फॉर्म फाइव लेबल फोर। दैट मीन्स ये जो सेकेंड लेबल जो है वो फॉर्म फाइव का है, ठीक है? तो इस तरीके से अगर आप अगर इसको नेम में रखने चलेंगे, प्लीज डोंट कंफ्यूज इन बिटवीन कैप्शन एंड नेम, राइट? कैप्शन का मतलब सिर्फ स्टिकर होता है और नेम मतलब उसकी एंटायर प्रॉपर्टी होती है, राइट? सो इस तरीके से अगर आप अगर ले रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि ये जो लेवल वन है वो फॉर्म वन का है और ये लेवल फोर जो है वो फॉर्म फाइव का है। तो इस तरीके से अगर आप अगर नेमिंग करते चलेंगे तो आपको कभी भी डाउट नहीं होगा, चाहे आप कितने ही कंपोनेंट्स, चाहे आप कितने ही कंट्रोल्स क्यों ना ले लें। दैट इज व्हाई नेम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, टूल टिप टेक्स्ट। ओके, सेम वंस अगेन आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन अबाउट टूल टिप टेक्स्ट। टूल टिप टेक्स्ट इज अ प्रिविलेज विच इज गिवन टू द यूजर इन द एब्सेंस ऑफ प्रोग्रामर। से फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एंटर द ट्रेन नंबर है, राइट? तो अब उसको पता ही नहीं यूजर को कि ट्रेन नंबर क्या होता है, तो आप एक डिस्क्रिप्शन लिख दीजिए कि ट्रेन नंबर का फॉर्मेट होता है 12001 या वो 1 से शुरू होना चाहिए और मैक्सिमम 4 डिजिट या 5 डिजिट का होना चाहिए। ये जो भी डिस्क्रिप्शन है आप कितना यूजर फ्रेंडली बना सकते हैं, इट डिपेंड्स अपॉन टूल टिप टेक्स। बिकॉज सारी की सारी चीजें आप यहाँ नहीं लिख सकते हैं, अगर यहाँ पर लिखेंगे तो वो चीजें और बेकार लगेंगी, इसलिए आप एक शॉर्ट में लिख दीजिए कि एंटर द ट्रेन नंबर, और अगर यूजर को अगर समझ में नहीं आता है तो ही विल टेक द हेल्प फ्रॉम टूल टिप टेक्स्ट। ओके, नेक्स्ट इज योर वर्ड रैप। व्हाट इज वर्ड रैप? अगर कोई चीज अगर एक लाइन में अगर नहीं आती है तो उसको तोड़ करके अगर वी आर चेंजिंग इट, कन्वर्टिंग इट इनटू मल्टीपल लाइंस, दैट इज नोन एज योर वर्ड रैप। अगर एक वर्ड अगर एक लाइन में अगर नहीं आ रहा है उसको मल्टीपल लाइंस में तोड़ने पड़ी, वर्ड रैप कहते हैं। नेक्स्ट इज योर फॉन्ट। ऑलरेडी आई हैव डिस्कस्ड यू इंडेक्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। से फॉर एग्जाम्पल इन फॉर्म वन यू हैव टेकन 5 लेबल बॉक्स, राइट? ये जस्ट टेक्स्ट बॉक्स में भी आता है, कमांड बॉक्स में भी आता है, हर जगह ये इंडेक्स आता है। तो जैसे ही आपका एग्जीक्यूट होगा आपका इंडेक्स
सपोज फॉर एग्जाम्पल अगर आपने अगर फॉर्म वन में सपोज आपने फॉर्म वन में छह लेबल्स लिए हैं, छह लेबल्स दैट इज लेबल वन लेबल टू, अगर छह लेबल्स लिए हैं लेवल थ्री लेवल फोर लेवल फाइव एंड लेवल सिक्स, अगर आपने छह लेवल लिए हैं तो इन छह लेवल्स में से आपका इनिशियली आपका कहां पे आपका वो पॉइंटर पॉइंट कर रहा है, सो दैट इज नोन एज योर इंडेक्स, राइट। नेक्स्ट वन इज योर ऑटो साइज। ऑटो साइज इज अ वेरी salient फीचर ऑफ योर लेबल बॉक्स विच appears by its own, means by default कि हमारा एक लेबल का साइज इतना ही होना चाहिए, that is known as your auto size। तो लेबल बॉक्स में आपको बताने के लिए इतना ही था, हालांकि और भी बहुत सारे इसके प्रॉपर्टीज हैं और इवेंट्स हैं, लेकिन अभी के लिए मैं कंट्रोल सेट्स की प्रॉपर्टी बता रहा हूँ। जब मैं कमांड मोड में जब मैं जाऊंगा तो इन सब मैं इवेंट्स को मैं अलग से मैं डिस्कस करूंगा। नेक्स्ट टॉक अबाउट टेक्स्ट बॉक्स। व्हाई टेक्स्ट बॉक्स इज नीडेड? टेक्स्ट बॉक्स इज नीडेड टू ईदर फिल सम फॉर्म थ्रू द यूजर एंड सेव इट इन द डेटाबेस फर्स्ट, और सम डेटा कैन बी रिट्रीव फ्रॉम द डेटाबेस ऑन द फ्रंट एंड ऑफ विजुअल बेसिक। सो फॉर दैट, फॉर दीज टू रीजन्स वी आर यूजिंग टेक्स्ट बॉक्स, राइट। सो फॉर सिंप्लिसिटी लेट्स यूज टेक्स्ट बॉक्स फॉर एंटरिंग सम डेटा बाय यूजर। सो दिस इज नोन एज टेक्स्ट बॉक्स एंड दिस टेक्स्ट बॉक्स इज नोन एज टेक्स्ट बॉक्स वन, राइट। दिस इज नोन एज टेक्स्ट बॉक्स वन। सर कैन यू यूज मोर देन वन टेक्स्ट बॉक्स इन अ फॉर्म? यस, यू कैन यूज एज मेनी एज टेक्स्ट बॉक्स यू कैन वॉन्ट टू यूज इट, राइट। अगर सेकेंड का टेक्स्ट बॉक्स अगर आप ले रहे हैं तो उसका नाम होगा टेक्स्ट बॉक्स टू, इसी तरीके से थर्ड ले रहे हैं तो टेक्स्ट बॉक्स थ्री, इसी तरीके से फोर्थ ले रहे हैं तो टेक्स्ट बॉक्स फोर, राइट। सो इन दिस वे यू कैन यूज एज मेनी एज टेक्स्ट बॉक्स यू आर नीडेड इन द फॉर्म, राइट। ओके, सो दिस टाइम आई हैव ट्राइड टू एक्युमुलेट द सेम प्रॉपर्टीज सिमिलर प्रॉपर्टीज एट द सेम प्लेस सो एज टू क्लियर यू मोर, सो एज टू explain you more clearly, right? So, what is the back color of text box? ये इसका back color हो जाएगा, right? ये हम आपको by default it is white, but if you want to change it, if you want to customize, you can change it, right? What is for color? The text in which color the text is written in the text box is known as for color, right? I think मेरी बात आपको समझ में आ रही है। Back color means background of the text box, and for color means the color of text is known as for color, right? Font, right? As I have already discussed in the previous controls, font is used likewise only. Font bold means whenever you want to write, automatically you don't have to press bold. Automatically, if you select font bold, when you press some keys on the text box, automatically it will be written in bold only, right? And if you want to use it in italics, so next one is your font italics. Font italics, right? This is also important. Font italics, that is, it will print, it will be written as italics, right? Next one is your enable and visible. As I have already explained in your label and command, same enable and visible is there in this only. Visible means what? Whether at the time of the execution you want to show the text box, if yes then visible is equal to true, if no then visible is equal to false, right? Next, do you want to enable the text box? If yes you can use true, if no you can use no, right? Next, locked. Sometimes what happens that programmer prohibits user to write something in particular text box. Say for example, suppose this is the tray number, okay? Suppose this is the tray number is given to you, right?
this is the tray number is given to you, tray number, right? And tray name. For tray name, I am taking one more text box, right? This is the text box 1, TB1, I am writing TB1, this is TB2, right? Text box 2. So, what happened that for this text box, programmer has given the privilege to the user to write some tray number, that is 12001. But here, if a user wants to write the name of the train, if programmer wants to prohibit the user, he may lock this text box, right? For that purpose only text box is used, right? For lock is used, sorry, for lock is used, right? Next is the index. What is index? Suppose you have taken 4 text boxes in a form, right? So at the first time, from where the text box should start, right? And index means what? While pressing the keyboard tab, one by one, you can shift from first text box to second, second text box to third, third to fourth. So for that reason only, indexing is given to you, right? From where I have to start. Next again, name. Again the same thing, suppose we are having the same, I'm taking the example that if I'm developing a software and the software is having 7 forms, and on 7 forms, suppose in every form, on an average, I have to include, say suppose 6 text box, so 42, on an average 42 text box will be needed for me, so they have to be properly named, right? So name is given for that, name is the property given to the text box. For that reason only. The very important thing, that is your data source. What is your data source? Data source is nothing but whenever you want to access some data from the data source database, at that time data source is very, very important for you, right? Whenever you want to access some information from database, you can use it, data source property for that, right? Text. See, here text is very much similar to your caption, right? What do you want to write in text, you can write in text. Right? Suppose you want to write 12001 by default. So what will be how you can write in code? That is text box 1.text is equals to 12001, like this. So if you write like this now, so at the time of the execution, 12001 automatically show in the on the form in the text box, right? For that reason only we are putting the text, right? Next is your tooltip text. Again, tooltip text is giving extra privilege to the user how to use the text box. What is left, whether you want to write something from left or right, it is your wish. For that reason you can also use this property. Next one is your width. What should be the width of your text box? Kya itna se kaam chal jayega, or you want to extend this text box like, nahi, itna nahi, mujhe itna chahiye. So if you want to extend the width of the text, either you can do it in the design mode by dragging the mouse, or you can set the width by setting at command mode. It is your wish, right? See, everything, whatever the control I am teaching you here, is all these controls are customized, right? You can use any control, you can use any property of any control as per your wish. There is no hard and fast rule for anything, right? Next one is your scroll bar. Scroll bar is what? Aapne likha hoga ki whenever you are writing something on MS Word, एक यहाँ पे एक स्क्रोल आता है, सॉरी, एंड एक यहाँ पे स्क्रोल आता है, राइट? ये स्क्रोल आपको ऊपर नीचे करने में होता है, और ये स्क्रोल आपको राइट एंड लेफ्ट करने के लिए होता है. सो दिस इज नोन एज योर वर्टिकल स्क्रोल बार, वर्टिकल स्क्रोल बार, एंड दिस इज नोन एज योर
This is known as your horizontal scroll bar. Horizontal scroll bar. So for that reason we are using text. कभी कभी इसकी जरूरत पड़ती है, but where we are using such type of scroll bar, especially in the text box. Okay, next one is your multi-lines. Why we are using multi-lines? Suppose we have to give the description. Say for example address in the text box. So address cannot be in the single line, because address, if you are putting the address in the single line, some of the text may vanish out. So to overcome this situation, address, especially I'm talking about address should be in the multiple lines like this. Okay, suppose dear flat number, HNO flat number, like this. Next to your area, next to your city, and so on and so forth. So that was all about your text box. Camera. So next, let us discuss about checkbox and option box. First of all, I want to differentiate between checkbox and option box. Then I will let you know about their properties. Okay? Dekhiye, checkbox mein kya hota hai? You can use only one option out of four. Right? If four options are given to you, so among four options, you have to tick only one answer. Like for example, in competitive examinations, suppose you are having a question is given to you in multiple choice questions and four options is given to you. So out of four answers, आपको हो सकता है कि आपको लगे कि एक से ज्यादा आंसर सही है, लेकिन वहां पे जो बेस्ट आंसर होता है वही उसी पे आपको टिक करना होता है. सो फॉर देयर वी विल यूज चेकबॉक्स. राइट, इन अ सिंपल लैंग्वेज आई कैन से यू दैट चेकबॉक्स इज मेंट फॉर ओनली वन ऑप्शन इज टू बी सिलेक्टेड, बट इन ऑप्शन बॉक्स यू मे सेलेक्ट मोर देन वन आंसर्स. कभी कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ऐसा भी होता है, ऐसे भी इंस्ट्रक्शंस होते हैं वेयर यू कैन हैव मोर देन वन आंसर्स आर करेक्ट. राइट, सो इन दोनों ही सिचुएशंस में इन दोनों को आपको डिफरेंशिएट करना अच्छी तरीके से आना चाहिए. दैट इज इन चेक बॉक्स यू कैन यूज ओनली वन ऑप्शन एंड इन ऑप्शन बॉक्स यू मे चूज मोर देन वन ऑप्शंस. राइट, while talking about different properties of checkbox and option box, I have deduced some of the important properties which are similar in both, right? Almost all similar in both. So that you can well analyze that what is the similarity of checkbox and option box. Okay, fine. So first property is back color and fore color. As already I have explained you, what is the back color? If you are taking checkbox or option box, the back color will be its next fore color. Fore color means whenever you are taking the option or you are choosing the option, what will be your the color, right? That will be your for color, right? Next, if you want to use some phone, you can use with the phone property. What will be the size of the phone? That can be taken by phone size property, because when you will choose phone size, lot of size option will be listed in front of you, and among those phone size, you can take any one of them, right? That is known as your phone size. Okay, font italics. What do you mean by font italics? If you want to write a font in italics way, you can choose this property. And if you want to name the font, you can choose the font name property. Okay, next, the checkbox and option box is having two main properties, that is height and width. Means आप किसी भी checkbox या option box का क्या height रखना चाहते हैं या कितना width रखना चाहते हैं, so it depends upon you, because you can customize all these
properties. Okay, right. Similarly, next is your left property. You can use this property whenever you want to use it from left. Next, another property is your mouse pointer. What is mouse pointer? Whenever your software is executed, तो first आपको जो mouse pointer है वो कहाँ दिखना चाहिए, right? For that reason only mouse pointer property is used, right? Again, name and caption. Name and captions are again the same whatever I have told you in the earlier controls. Name is the name of checkbox and option box, right? That will show in your properties toolbar, right? Properties explorer, that will be shown in properties explorer. And if you want to just make a sticker on any checkbox, so you can write the caption, correct? Next, tooltip text. Again, this is the privilege given, additional privilege that is given to the user from the programmer, that is known as your tooltip text, right? And after tooltip text, again two very important properties are there, visible and enabled. Visible means what? See, for example, I'm telling you, when you are dealing with large projects now, at that time a form can have so many components, so many controls on the form. So आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए बहुत सारा मतलब कंपोनेंट्स एक बार में ही फॉर्म पे आ गया है तो चीजें अच्छी नहीं लग रही. तो कुछ कंपोनेंट्स को हम लोग विजिबल कर देते हैं और कुछ कंपोनेंट्स को हम लोग इनविजिबल कर देते हैं. ये ऐसा इसलिए करते हैं ताकि बाय यूजिंग द सेम फॉर्म सम ऑफ द कंट्रोल्स मे बी विजिबल एट वन टाइम एंड after some event is has event will be generated, the remaining controls will be visible on some another time. That is why, क्योंकि पूरा का पूरा form आपको बेकार ना लगे इसलिए इसको हम लोग visible को हम लोग use करते हैं, right? And visible is having two truth value, like true or false. True अगर रहेगा तो visible होगा और false अगर रहेगा तो वो invisible हो जाएगा, right? Next one, similarly enable, that I have already told you, enable means what? आपको दिखाई तो देगा but whether it is in working condition or not, that is known as enabling or disabling of a property of this property. And this is also having two truth value, true and false. When enable will be true, then it will be visible as well as it will be in the working mode. And when enable is also false, then what will happen? It will be enabled, it will be visible, but it will be disabled, right? So these are the very important properties that we are using in both checkbox and option box. Next one is your index. As I have already told you, कि indexing आपकी कहाँ से शुरू हुई? Indexing means कि आप कहाँ से शुरू करना चाहते हैं? That is known as your indexing. Now next control is frame, right? और frames. Frames को समझाने के पहले एक मैं example के थ्रू आपको मैं समझाना चाहता हूँ, एक मैं problem आपके सामने discuss करना चाहता हूँ और उस problem के बाद आप मुझे बताइएगा कि उसका solution क्या है, right? Problem ये है, suppose ये मेरा form है, देखिएगा ध्यान से, ये मेरा form है, right? और मुझे इसमें चार labels लेने हैं और चार text box लेने हैं, right? सपोज चार लेबल सूची है, यहां पे है फर्स्ट लेबल, सेकेंड लेबल, थर्ड लेबल एंड फोर्थ लेबल, राइट? दीज आर द चार लेबल है और इसके करस्पॉन्डिंगली मुझे चार टेक्स्ट बॉक्स लेने, फर्स्ट टेक्स्ट बॉक्स, सेकेंड टेक्स्ट बॉक्स, थर्ड टेक्स्ट बॉक्स एंड फोर्थ टेक्स्ट बॉक्स. प्रॉब्लम यहां पर यह है, सपोज यहां पर मैं इसको L1 कर देता हूं, दिस लेवल वन, लेवल बॉक्स वन, लेवल बॉक्स टू, लेवल बॉक्स थ्री, लेवल बॉक्स फोर, राइट? यहां पर कहता है TB1, दैट इज टेक्स बॉक्स वन, टेक्स बॉक्स टू, टेक्स बॉक्स थ्री एंड टेक्स बॉक्स
नाउ प्रॉब्लम क्या है कि यहां पे मैंने चार लेवल बॉक्सेस तो ले लिया और चार टेक्स्ट बॉक्स भी ले लिया, लेकिन मुझे तीन कमांड्स लेने थे। और वो तीन कमांड्स क्या है? सपोज एक मुझे लेना था फर्स्ट कमांड में ओके लेना था, सेकेंड में मुझे अप्लाई करना था, अप्लाई लेना था, राइट, और तीसरे कमांड में कैंसिल लेना था। तो ये जाहिर से बात है कि अगर मैं ये तीन कमांड्स अगर मैं ले रहा हूं तो ये तीन कमांड्स यहां नीचे होने चाहिए। अब क्या करें? अब तो ये सारे के सारे लेवल बॉक्स और टेक्स्ट बॉक्स को हमें एक एक करके थोड़ा सा ऊपर करना पड़ेगा, तभी हम लोग इसको ऊपर करके और यहां पे स्पेस बना के इन तीनों को यहां पे नीचे ला सकते हैं। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? है ना? तो ये प्रॉब्लम है। अब चूंकि एक और चीज था कि ये लेवल बॉक्स में हमें इतना ही हमें डिफरेंस लेना था, या इन दो लेवल बॉक्स में इतना ही हमें डिफरेंस लेना था, तो अगर थोड़ा सा भी अगर इसको आगे पीछे करते हैं तो हो सकता है मैनुअली अगर इसको अगर शिफ्ट करने के लिए कुछ ना कुछ लेवल वन और टेक्स्ट बॉक्स वन के बीच में जो डिफरेंस है वो कम या ज्यादा हो जाए, या ये जो फॉर्मेट है वो हमें ना मिले कुल मिला करके। देन व्हाट इज द सॉल्यूशन टू दिस प्रॉब्लम? Whether there is a solution to these type of problem or not. So to answer these questions, इन सब problems के solutions हैं, और वो solution है आपका frame. अगर आप एक frame के अंदर अगर इन चारों level box को ले लेते और इन चारों text box को ले लेते, तो जहां भी आप उस frame को adjust करना चाहें वो पूरा का पूरा ये चार और चार आठ कंपोनेंट्स, टोटल एट कंट्रोल्स एक जगह से बिल्कुल बिना कोई अलाइनमेंट के चेंज हुए वो वहां से उठ करके इस पूरे फॉर्म में कहीं पर भी ड्रैग किए जा सकते हैं विद द हेल्प ऑफ फ्रेम। सो दैट इज द बेस्ट एग्जांपल ऑफ हाउ फ्रेम इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हेनेवर यू आर डीलिंग विद मल्टीपल कंट्रोल्स एंड you need to shift the entire components from one place to another place without violating their alignments. तो वहां पे जो controls जो use होता है वहां पे उस control को हम लोग frame कहते हैं। मेरे ख्याल से मेरी बात आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रही है। अगर ये अगर frame में अगर ये इस तरीके से अगर होता, ये frame में अगर इस तरीके से होता, तो इस frame को उठा के अंदर कहीं पर भी ऊपर हम लोग paste कर सकते थे, और जैसे हम लोग इसको ऊपर पेस्ट करते नेचुरल सी बात है कि हमें नीचे तरफ भी स्पेस मिलता, और वहां पे अगर हमें अगर कुछ नए कमांड बटन को अगर ऐड ऑन भी करना होता तो वी कैन इजीली डू इट, राइट। सो दैट वाज द फॉर्मल डेफिनेशन ऑफ योर फ्रेम। नाउ लेट्स लुक द इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज व्हिच आर जनरली यूज्ड फॉर फ्रेम। फर्स्ट बैक कलर एंड फॉर कलर, बिल्कुल वही चीज है जैसा कि हम लोगों ने पहले कहा था कि फ्रेम का बैक कलर क्या होगा और फ्रेम का किस कलर से आप लिखना चाहेंगे, फॉर कलर वो कलर होता है, बॉर्डर का स्टाइल क्या होगा, राइट। जो भी आपने जो फ्रेम लिया है, ये आपका जो फ्रेम है यहाँ पे आपका लिखा हुआ आएगा क्या, बाई डिफॉल्ट फ्रेम वन। जब अगर कुछ भी नहीं लिखिएगा तो यहाँ पे आएगा फ्रेम वन। सो ठीक है, तो इसका ये बॉर्डर किस तरीके से होगा, यू कैन टेक द दिस प्रॉपर्टी एंड उसमें बहुत सारे स्टाइल्स आपको मिलेंगे, यू कैन चूज एनी वन ऑफ देम, राइट। नेक्स्ट नेम ऑफ ए फ्रेम, नेम ऑफ ए फ्रेम वही चीज जो मैं बार बार मैं आपको बताया है मैंने कि नेम विल सिग्निफाइज कि आपने किस फ्रेम को कहां यूज किया है, तो उसके नेम से आप उसको आसानी से आप उसको पकड़ पाइएगा। कैप्शन क्या होता है, हियर दिस इज द कैप्शन, यहाँ पे आप इस कैप्शन को आप अगर चेंज करना चाहें तो आप इस चेंज को कर सकते हैं, लाइक अगर इन फ्रेम के बदले अगर आप अगर इसको अगर मीनू लिखना चाहें या कुछ और चीज लिखना चाहें तो ये मीनू आप लिख सकते हैं। सो ये जो चेंजेस होते हैं वो कहाँ होते हैं, कैप्शन में चेंज होंगे, राइट। नेक्स्ट अगेन, डू यू वॉन्ट टू शो योर फ्रेम एज अ विजिबल और इनविजिबल, दैट इज डिपेंड्स अपॉन यू। आपका आपको फ्रेम को आपको शो करना है एग्जीक्यूशन के समय, आपको फ्रेम को विजिबल शो करना है या इनविजिबल शो करना है, वो बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड करता है। नेक्स्ट वन इज योर वेदर यू वांट टू इनेबल द फ्रेम और नॉट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर
फ्रेम को अगर इनेबल करेंगे तो ही ये सारे कंपोनेंट्स एक बार एक जगह से दूसरी जगह उठ करके जाएंगे, और अगर आपने अगर फ्रेम को अगर डिसेबल कर दिया तो फिर पूरे के पूरे जो कंपोनेंट्स है या पूरे के पूरे जो कंट्रोल्स है वो टूट जाएंगे, राइट। सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर कि आप फ्रेम को आप इनेबल कर रहे हैं या नहीं। ओके, नेक्स्ट वन इज योर इंडेक्स। इंडेक्स मीन्स वॉट? सपोज यू हैव टेकन 8 कंपोनेंट्स, मैं although these are controls only, मैं इसको कंपोनेंट्स मान करके चल रहा हूं। सपोज आपने 8 कंपोनेंट्स आपने यूज किया है तो आपकी इंडेक्सिंग कहां से शुरू होगी दैट डिपेंड्स अपॉन यू। अगर आप अगर शुरुआत 1 से करना चाहते हैं तो वो इसकी इंडेक्सिंग वहां से हो सकती है। टैब इंडेक्स इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। वॉट इज टैब इंडेक्स? सपोज यू आर हैविंग 8 कंपोनेंट्स इन ए फ्रेम, सो आप टैब के माध्यम से बाई प्रेसिंग टैब ओनली यू कैन जंप फ्रॉम वन कंट्रोल टू अनदर कंट्रोल विदाउट एनी प्रॉब्लम। सो दैट इज डन बाई योर टैब इंडेक्स, फाइन। ओके, नेक्स्ट प्रॉपर्टी वेरी इंपॉर्टेंट आर फोन बोर्ड एंड फोन सेल। सी जहां जहां मैंने कॉमा दिया है इसका मतलब ये नहीं कि ये दोनों प्रॉपर्टी सेम है, दीज आर द डिफरेंट प्रॉपर्टीज, बट कुछ जो प्रॉपर्टीज है जो एक दूसरे से सिमिलर है उसको एक जगह रख करके आपकी सुविधा के अनुसार आपको समझने में आसानी हो, इसलिए मैंने इन सारी चीजों को क्लब एक जगह किया है। सो यू कैन यूज एनी फोन दैट यू वॉन्ट। इफ यू वॉन्ट दैट योर फोन शुड बी बोल्ड, इट विल बी लुकिंग बोल्ड, एंड इफ यू वॉन्ट टू टेक ए स्पेशल टाइप ए स्पेशल स्टाइल ऑफ ए फोन दैट कैन बी ऑल्सो पॉसिबल बाय यूजिंग फोन स्टाइल। एक लिस्ट आ जाएगी, उस लिस्ट में से जो भी फोन अगर आपको पसंद आता है आप उसको चूज कर सकते हैं। सेम माउस पॉइंटर क्या है, जब एग्जीक्यूशन जब हो जाएगा तो आपका जो पहला जो आपका जो माउस का जो इंप्रेशन है वो आपको कहां दिखाई देगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। कि हमें जो दिखता है से फॉर एग्जांपल हम लोग कभी कभी जैसे देखते हैं बहुत सारे विंडोज एप्लीकेशन में हम लोग देखते हैं कि ये 3 बटन तो होते हैं, ओके अप्लाई कैंसिल, तो किस चीज को इवेंट करने के बाद आपका बाय डिफॉल्ट जो होता है जो माउस पॉइंटर आपका यहां पर ऑटोमेटिकली आपको क्या करता है, आपको इंडिकेट करता है, राइट। सो इट शोज कि माउस किसी भी इवेंट के बाद आपका माउस पॉइंटर कहां आपको शो कर रहा है, राइट। सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, इसमें विड्थ का बहुत इंपॉर्टेंस होता है। देखिए यहां बाकी में टेक्स्ट बॉक्स में लेबल में हो ना हो, लेकिन यहां विड्थ का बहुत इंपॉर्टेंस होता है। क्यों होता है? बिकॉज ultimately how many components or how many controls do you want to add in a frame, that is up to you, right? So in this situation frames ka bahut zyada, frames mein jo width ka property hai wo bahut zyada important ho jata hai. Next, last but not least, because these are the very popular properties that I am going to introduce, that I have introduced you. कुछ और भी चीजें होती हैं जो कि एक्सपर्ट लेवल के लिए होती हैं। अभी आपके लिए अगर इतना ही अगर आप अगर जानते हैं तो बहुत ही अच्छा है किसी भी सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए। सो टूल टिप टिक्स क्या होता है शायद आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से पता होगा। यस, जो भी आपने समझा बिल्कुल सही समझा है कि यूजर को ज्यादा से ज्यादा डिस्क्रिप्टिव वे में असिस्ट करने के लिए हम लोग टूल टिप टिक्स का हम लोग यूज करते हैं। सो थैंक यू सो मच फॉर दिस वीडियो, and hope so I will certainly take some more videos on these control sets, but according to the demand of students I have to cover some more new topics in Visual Basic. So till then please wait for my next video to come on Visual Basic. That will be something unique, and I must appreciate your patience for watching my videos so sincerely. Thank you so much.